क्या आपको पता है कि दुनिया की सबसे छोटी पक्षी का नाम क्या है, वो कहाँ पाई जाती है, उसका वजन कितना है और उसकी लंबाई कितनी है? चलिए, आपको नहीं पता तो मैं बताऊँ। उसका नाम है हंगिंग बर्ड, जो कि चिली में पाई जाती है। उसका वजन लगभग 2 ग्राम तक होता है और उसकी लंबाई 2 से 2.5 इंच तक होती है। इसका जीवन काल 4 से 5 साल तक होता है। इसका जवाब आपको पहले से मालूम था तो कमेंट्स में जरूर बताइए। धन्यवाद।